The next part that I want to discuss over here is the compounding portion. So when you're looking at the compounding of the interest, ab annual rate ki ke jagah, you can also have semi-annual rates, quarterly rates, etc. So although it is very similar, it is the same as what you've done in compound interest in school level, but still we need to brush up because a lot of people, trust me, a lot of people make a lot of mistakes over here. So say for example, if I say time 0 and time 1 year, let's say I'm telling you the rate is 12% per annum compounded, let's say annually. What do you understand by this? If I invest $1, ek to school mein na, we were habituated of using $100 as everything. We used to take 100, let cost price be 100 and then we used to do the sum. Now everything we are going to be taking as 1. And trust me, it is going to be easier and more helpful. So everything we are going to take the base as 1, right? Not 100. Because we used to be in the habit of taking 100 as the base. So if you invest a $1 today or a 1 rupee today, it becomes 1.12 at the end of 1 year. If you invest 1 with 12%, the amount is going to become 1.12, and of course 12% is your return. But say for example, if the same 12% is semi-annual compounded, what do you understand by semi-annually compounded? देखिए जो रेट होगा वो हमेशा एनुअल होगा. सो वेन एवर यू हैव बीन गिवन रेट, अगर इवन इफ आई डोंट राइट इट पर एनम, तभी भी द रेट्स आर ऑलवेज पर एनम, बिकॉज अदरवाइज इट डज नॉट मेक सेंस. देन यू कैनॉट मेक कंपेरिजन. द रेट इज ऑलवेज गोइंग टू बी 12%, मतलब द रेट इज ऑलवेज गोइंग टू बी पर एनम, मतलब 12% 6 मंथ्स का रेट है, वैसा कुछ नहीं होता. 12% इज पर एनम, ऑल रेट्स आर पर एनम एक्सेप्ट फॉर 1, जब आएगा तो बताऊंगा. सो रेट्स आर ऑलवेज पर एनम, लिखने का जरूरत नहीं है, द रेट्स आर पर एनम. बट 12% per annum compounded annually agar hai, so that means 1 becomes 1.12. But if 12% is compounded semi-annually, that means 1 will become 1.06 in half a year, in 6 months time period. Compounded semi-annually matlab, aapko semi-annual 6 months pe interest milta hai. To aapka 12% rate tha, aapko 12% ka interest ke hisab se 6 months pe interest mila. So I got 1 plus 0.12 by 2, half year ka interest yahan mila. But now, of course I'm assuming compounding. So ye 1.06 reinvest ho karke yahan par 1.06 square milega, which is 1.1236. So technically, effectively, aapne kitna return kamaya? You earn 12.36% return. That is your effective annual yield. If I'm investing 12% rate per compounded semi-annually, 1 becomes 1.06, 1.06 becomes 1.06 square. The point is that if I give you interest beech mein, aap interest ke upar interest kama rahe ho. That is why you're getting that extra. So 1 pe to 12% kamaya, wo to 12 hai. Lekin ye 6 pe jo extra 6 kama rahe ho, uske karan wo 0.0036 aaya na. Because of interest on interest. I can make the compounding frequency even higher. I can make it quarterly basis per. In that case, 1 becomes 1.03, 1.03 square, 1.03 cube, 1.03 to the power 4. How did you get this 3%? 1 plus 0.12 by 4. So, aapko 12% ka 1/4 karke, every quarterly basis per, every 3-month basis per, you're getting this amount of money. So, therefore, this amount is going to be equals to 1.1255, I guess. That is 12.55%. is your effective annual yield. So what is effective annual yield? Effective annual yield is effectively time 0 pe $1 daloge to 1 year mein kitna milega, 1 year mein kitna nikal ke aayega. Effectively annually in 1 year what are you getting? So 12% per annum compounded quarterly is equal to 12.55% DAY, effective annual yield. How do you write the rate? 12% per annum compounded quarterly मतलब हर quarter में interest मिल रहा है. तो effectively अगर कोई $1 डालेगा time 0 पे, तो उसका 1 year के end पे कितना मिलेगा उसको? Effectively you're gonna be earning 12.55%, which is including all the interest on interest वाला factor. So now my formula actually becomes my future value is equal to present value into 1 plus r by m hold to the power n into m hold to the power n into m, where m is a compounding frequency. R is a rate per annum.
n is the number of years, that is interest, number of times interest received in a year. वही हो रहा है ना यहाँ पे, 1 प्लस आर बाई एम होल्ड द पावर एम, ये 1 ईयर है इसलिए टू द पावर एन, मतलब ऐसे हो जा रहा है, अगर 10 ईयर्स होता, 5 ईयर्स होता तो टू द पावर 5 भी करना पड़ता. विल डू सम्स ऑन दैट, दिस वेरी सिंपल. टेल मी, प्रिटी ऑब्वियस. अगर मंथली हो जाएगा, सो मंथली होगा तो दैट विल बिकम अगर डेली होगा सॉरी मंथली होगा तो दिस इज सिचुएशन. डेली होगा टू द पावर 365. वी कैन कैलकुलेट द आंसर, वी लुक एट द कैलकुलेटर एंड डू दैट लिटिल लेटर. टेल मी एवरीबडी फॉलोइंग. Everything constant, if you notice, compounding frequency जितना बढ़ेगा, effective annual yield उतना बढ़ेगा. More the number of times you are compounding, more is the effective annual yield, because more number of times interest पे interest पे interest पे interest. Of course, assuming everything else constant, rate same ले रहे. So quarterly rate, semi annual, quarterly, monthly, daily. So as you increase the compounding frequency, more number of times interest पे interest, interest पे interest, और granular हो रहा है और जल्दी से interest मिलेगा, उस पर फिर interest मिलेगा. So therefore your effectively annual yield is going to increase, your EAY goes up. Tell me, comfortable? Easy? Right? And EAY you are understanding? Why do we term it as EAY? Effective annual yield. Because effectively, पूरे साल में आपको कितना return मिला? What does effectively a $1 or a 1 rupee going to become at the end of 1 year? Effectively, interest पे interest सब ले लाके कितना बनेगा last में? वो बताओ. That is your effective annual yield, EAY. Tell me, good to hear. ठीक है, यहां तक श्योर? फॉर्मुला वाइज यू अंडरस्टैंडिंग राइट? इसमें थोड़ा सा एक चीज आई एड ऑन, देयर समथिंग न्यू आई एड ऑन. अच्छा, बिफोर दैट, कैलकुलेटर में, ऑल्दो यू कैन गो थ्रू द कैलकुलेटर वाला लेक्चर सेपरेटली, बट जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, आप वो लेक्चर देखिएगा, बेटर है, डिटेल में होगा. एनीवेज, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, सो इफ आई हैव टू कैलकुलेट, लेट्स से 1 डेली वाला अगर निकालना है, या डेली वाला निकालते हैं. So what I'm going to do is 0.12 divided by 365 on the calculator plus 1. Agar aap 1 plus se start karte to bracket use karna hota. If I start with 1 plus bracket open 0.12 divided by 365 bracket close equals to, and then there is a 2 the power button above 9. So 2 the power 365 and the answer is 12.7475. The answer is 1.127475. That means 12.7475%. So daily mein 12.7475% aayega. Right? Now I need to add something over here. This you have not studied yet, but there is something called a continuous rate. I will do continuous rate ekdam roughly right now, ekdam briefly aapko introduce karke chhod dunga. फिर कंटिन्यूअस रेट अपनी डिटेल में पूरा डिस्कस करेंगे, बिकॉज कंटिन्यूअस रेट इज गोइंग टू बी इंपॉर्टेंट फॉर योर कैलकुलेशंस, राइट? सो वी विल डू समथिंग कॉल्ड कंटिन्यूअस रेट आल्सो, डिटेल में उसका सम्स लेटर कराऊंगा, आई विल जस्ट गिव यू द कॉन्सेप्ट राइट नाउ. ठीक है, कंटिन्यूअस रेट क्या हुआ? अभी व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर इज, इन ऑल दीज केसेस 1 प्लस आर बाय एम होल्ड द पावर एम कर रहे हो. लेट्स से आई एम लुकिंग एट अ 1 ईयर होराइजन. अगर 1 ईयर होराइजन देख रहे हैं तो माय इफेक्टिव एनुअल यील्ड इज इक्वल टू दिस ना, 1 प्लस आर बाय एम होल्ड द पावर एम इनटू 1 ईयर है, दिस इज फाइन. अभी अपने डिस्कस किए सेमी एनुअल करो 2, 1 प्लस 0.12 बाय 2 होल स्क्वायर, क्वार्टरली 1 प्लस 0.03 हो गया होल्ड द पावर 4, दैट इज व्हाट वी आर डूइंग.
डेज कर दिए तो ये 365 हो गया, मिनट्स कर दोगे, आवर्स कर दोगे, 365 इंटू 24, मिनट्स करना इंटू 60, सेकेंड्स करना इंटू 60, मैक्सिमम टू मैक्सिमम अगर कंपाउंडिंग करना है, हाउ फार कैन वी गो? व्हेन m टेंड्स टू इन्फिनिटी, इससे ज्यादा दूर तो नहीं जा सकते, m टेंड्स टू इन्फिनिटी. नाउ व्हाई डू वी वांट अ कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग? मतलब एक तो वो आपको इंटरेस्ट एवरी सेकेंड, एवरी मंथ मिल रहा है, एवरी डे मिल रहा है, एवरी आवर मिल रहा है, एवरी सेकेंड मिल रहा है, m becomes infinity, you're getting it every single moment, every single, not even second, I mean, you know, continuously you're getting interest. So when m tends to infinity, EMI becomes, or 1 plus r by m, whole to the power m becomes e to the power r. पहला लॉजिक बता देता हूँ. सो व्हाई वुड वी वांट m टेंडिंग टू इन्फिनिटी? Now just think about a company, let's say like a Facebook or something. They are earning money continuously. There is a continuous income of the company. अब जब companies देखते हो, it's not कि आपको Facebook के जो shareholders हैं, shareholders, they don't provide return on a interest on a monthly basis, a quarterly basis or something. We need a continuous return because there are certain variables in the economy, in the markets that are changing continuously. ऐसा नहीं है कि आपको एक स्टॉक है वो एवरी 31st मार्च को आकर के आपको डिविडेंड देके जाता है, ऐसा नहीं होता. So the companies are continuously earning, reinvesting and churning. So maybe I need a rate that is continuously compounding. This rate के ऊपर अपने sums बाद में करेंगे and you will see that इसका sum ज़्यादा easy होता है. It is just that you need to understand right now. Now, what is e to the power r and how do I calculate that? So, that becomes a little question, right? So, when m tends to infinity, this value tends to e to the power r. Ye to samajh mein aa raha hai, iska proof nahi, limit continuity and all you can see. So, when 1 plus r by m hold to the power m tends to e to the power r when m tends to infinity. So, that is a formula which we'll have to learn. E to the power r kya hai and how do you get e to the power r? Just the way you have a term called pi. Pi ka value aapko pata hai? 22 डिवाइड बाई 7 करके पाई मिलता है. वॉट इज पाई? डज एनी वन नो वॉट इज द, मतलब वॉट इज पाई, लाइक लॉजिक क्या है पाई के पीछे? द नंबर्स विल नेवर रिपीट. सो वेन यू डिवाइड 22 बाई 7, इट इज नेवर एवर गोइंग टू बिकम रेकरिंग. मतलब ऑल द बुक्स, ऑल द मूवीज, ऑल द कोड्स, एवरीथिंग कैन बी रिप्रेजेंटेड थ्रू पाई, बिकॉज पाई तो इन्फिनिटी तक चलता जाएगा ना. अ कॉम्बिनेशन नेवर रिपीट्स, मतलब थ्री पॉइंट वो कंटिन्यूअसली चलता जाएगा, वो कभी रुकेगा ही नहीं. यू विल नेवर सी दैट सेम सेट ऑफ नंबर्स टू रिपीट. अगर कोई चीज इन्फिनिटी है तो उसमें तो सब कुछ आ जाएगा ना. एवरी बुक कैन बी, मतलब कोई एवरी बुक कैन बी कोडेड थ्रू पाई, एवरीथिंग कैन कम इन टू पाई. थोड़ा हाई लेवल हो जाएगा बट अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, गेटिंग द आइडिया. सो द डिजिट्स नेवर रिपीट, यू गाइस शुड नो. मतलब ये सब बहुत बेसिक चीज है, पता होना चाहिए ये सब चीज. एनी वे, सो सिमिलरली जस्ट द वे वी हैव अ नंबर पाई, वी हैव अ नंबर कॉल्ड ई, जिसका एक फिक्स वैल्यू होता है. ई इज नोन एज द नेचुरल नंबर. दिस इज नोन एज द नेचुरल नंबर एंड इसका वैल्यू होता है 2.718. आगे रहेगा विच वी डोंट नीड टू नो एंड वी डोंट इवन नीड टू लर्न 2.718. नाउ इफ आई वॉन्ट टू कैलकुलेट ई टू द पावर 0.12, आपको कैलकुलेटर में बेसिकली बिसाइड द डिजिट 7 देर इज एन ln रिटन. ln के ऊपर में ई टू द पावर x बना हुआ है. सो जैसे अपने लोग का साइंटिफिक कैलकुलेटर, फॉर दोज हु यूज्ड, देयर यूज्ड टू बी अ शिफ्ट बटन, तो ऑन द बटन जो लिखा हुआ है उसके लिए बटन प्रेस करना होगा एंड अबव द बटन जो लिखा हुआ है उसके लिए शिफ्ट प्रेस करके वी वर एबल टू एक्सेस दैट. फाइनेंशियल कैलकुलेटर में वी हैव टू यूज सेकेंड. सो सेकेंड मतलब यू आर यूजिंग द बटन रिटन अबव द बटन, मतलब बटन के ऊपर में जो फंक्शन लिखा हुआ है यू यूजिंग दैट. सो वेन यू वॉन्ट टू यूज अ फंक्शन अबव द बटन, यू यूज अ सेकेंड वन एंड अदरवाइज यू यूज अ नॉर्मल वन. प्लीज मेक श्योर यूट्यूब पे पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है 1, 2, 3, 4 पूरा सीरियल ऑर्डर में. सो स्टार्ट वॉचिंग द फर्स्ट फ्यू एटलीस्ट, सो दैट यू आर कंफर्टेबल विद द कैलकुलेटर का बेसिक्स एटलीस्ट, राइट? सो प्लीज मेक श्योर यू डू दैट, बिकॉज अभी समझाना डिफिकल्ट होगा, उसमें आपको पूरा कैलकुलेटर स्क्रीन पे दिखेगा. Are you understanding? You cannot see my calculator when I'm teaching on the whiteboard. So please make sure you do that. So, agar mere ko e to the power kuch karna hai, I press 0.12 and ln button ke upar ek e to the power x bana hua chota sa.
So I press second LN and my answer comes out 1.127497. Therefore, EAY is equal to 12.7497%. अच्छा ये माइनस वन आएगा हाँ सॉरी हाँ यहाँ भी तो माइनस वन आएगा ये तो अमाउंट हुआ ना अमाउंट माइनस वन करेंगे तो इंटरेस्ट पोर्शन इज लेफ्ट अमाउंट माइनस वन करोगे तब इंटरेस्ट पोर्शन बचेगा ना वन बिकम्स 1.127497 सो देयरफॉर EAY इज वन माइनस करना होगा ना इससे 0.127497 इज इक्वल टू 12.7497% Tell me, is everybody following? I know you're a little confused. I'll come to this. We'll do a lot of practice on continuous numbers, continuous compounding later. I'll come to this part separately. But just to get an idea, ki isse zyada to fir ho hi nahi sakta na rate. Continuous se zyada kaise compound karoge? Semi-annual, quarterly chale gaye, monthly chale gaye, daily chale gaye, hourly, secondly chale gaye. Usse zyada to you cannot go. So this is the maximum compounding possible, infinite times you're compounding, and then your value becomes, so 12% rate pay, you're compounding and you're getting 12.75%. That is the maximum you can get. Isme bahut discussion karenge, isme practice karenge. Tell me, are we good till here? Everyone comfortable? Sure. I'll just give you a couple of calculations to try. Let's see if you can do this. Try these. I'm not giving you continuous sums right now. And hisab se class 9 ka question hai. 9 compound address mein sab karte the hum log. And till the time, just in case for those who don't have their calculators delivered yet, I think BA Financial करके आपको Play Store में मिल जाएगा app. Let me just check. So तब तक you can have the calculator on the phone. It's not there in. नहीं नहीं मिल रहा है हटा दिया लगता है. No, they've removed it from Android Store. ठीक है एनीवेज ट्राई सॉरी नहीं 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 दैट्स व्हाट आई एम सेइंग इट्स डिफरेंट नाउ वो हटा दिया एंड्रॉइड से इट्स नॉट देयर ऑन द एंड्रॉइड प्ले स्टोर एनी मोर ट्राई दिस क्विकली नॉर्मल कैलकुलेटर से भी कर पाओगे आप साइंटिफिक से सॉरी Done. Let me see. Let me try. So the first question is going to be very simple. 8% quarterly matlab kya? 1 becomes 1.08 by 4 in one quarter. Therefore, this much in 1 year. 8% quarterly matlab 1 becomes 1.02 in every 3 months.
तो मंथली रेट क्या होगा? सो या तो फॉर्मूला वाइज करिए आप, आई एम आस्किंग यू टू कैलकुलेट इक्विवेलेंट रेट्स, कि या तो 8% क्वार्टरली बैंक इज गिविंग यू और इट इज गिविंग यू सम एक्स परसेंट मंथली, इट्स द सेम थिंग. सो 8% अगर क्वार्टरली देगा तो 1.8% पर क्वार्टर का रेट, मतलब पर क्वार्टर कितना मिलेगा? 8% बाई 4, दैट इज 2%. सो 1 बिकम्स 1.02 इन 3 मंथ्स ना, इसका मतलब तो यही हुआ दैट 1 बिकम्स 1.02 इन 3 मंथ्स एंड कंपाउंड होते होते वो ऐसा हो जाएगा. लेट्स से आर इज अ रेट फॉर एनम कंपाउंडेड मंथली का, तो 1 प्लस आर बाई 12 होल्ड बाई 12, यू कैन सॉल्व दिस. आई पर्सनली नेवर डू दिस एंड आई डोंट लाइक दिस. मेरा लॉजिक बहुत सिंपल है, 1 बिकम्स 1.02 इन 3 मंथ्स, 1 मंथ में कितना बनेगा? इतना माइनस 1 इज द इंटरेस्ट पोर्शन इंटू 12 शुड बी द आंसर. आई डू इट दिस वे, इसको सॉल्व करोगे तो वही आएगा, 12 4 कटेगा, पावर 1/3 यहां आएगा, माइनस 1 आएगा, फिर इंटू 12 आएगा. बट आई एम ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड द वे आई एम थिंकिंग. आइडिया क्या है? वन, अगर मंथली रेट 12% मंथली था, मतलब क्या था? 12/12 करके 1% पर मंथ हुआ, मतलब जो भी मंथ का रेट है. सो इफ 1 बिकम्स 1.01 तो दैट इज 12% पर एनम कंपाउंडेड मंथली ना. 12% कंपाउंडेड मंथली मतलब क्या? कि 1 मंथ का इफेक्टिव बताओ कितना रेट आता है, उसका इंटू 12 करो, दैट इज वॉट एक्स परसेंट पर एनम कंपाउंडेड मंथली मीन्स. That whatever $1 becomes in 1 month, उसका interest portion का 12 times करने का. Quarterly rate मतलब क्या? 1 becomes कितना in 1 quarter, उसका interest portion का 4 times करने का. Correct? So 1 becomes 1.02 in 3 months, that is for sure. 8% compounded quarterly है, so 1 becomes 1.03 in 3 months. तो 1 month में कितना बनेगा? 1/3. 3 months में अगर 1.02 बन रहा है, तो 1 month में कितना बनेगा? 2^1/3. माइनस 1 इज द इंटरेस्ट पोर्शन इंटू 12 इज द आंसर. ये वाला चीज पे यू हैव टू गो बैक होम एंड स्पेंड सम टाइम, एंड यू कैन ऑल्सो इसको भी इक्वेट करोगे तो आर वही आएगा. दिस इज योर आर. इफ यू गो बैक होम एंड ट्राई दिस, ट्राई टू इक्वेट दिस 1.02 टू द पावर 1/3 माइनस 1 इंटू 12, यही है. बट यू नीड टू गेट इन द हैबिट ऑफ डूइंग इट डायरेक्टली नाउ, राइट? लॉजिक लेना पड़ेगा. सेकेंड वाला इफ आई सी, एक बार लास्ट में कॉपी करेगा, जस्ट बी वेरी अटेंटिव ऑन द बोर्ड, लास्ट में कॉपी करेगा. 6% मंथली मतलब 1 बिकम्स 1 प्लस 0.06 बाई 12 इन 1 मंथ, इतना बनेगा साल में, दैट इज हाउ वी डिफाइन ई एम आई, राइट? दिस इज इक्वल्स टू सेमी एनुअल 1 प्लस आर बाई 2 द पावर 2. आर बैक कैलकुलेट करना है, ये तो सिंपल फॉर्मूला वाइज हुआ. But logically what I'm going to do is 1.6% मिलता है monthly, तो 1 becomes 1.005. मेरे को mentally हो रहा है, it's fine. Otherwise what you can do is, and please don't make mistakes with decimal, 6% monthly is 0.5% a month. 0.5% is not 0.05, it is 0.005. गलती मत करिएगा. And that is why, you know, we'll also get in the habit of doing all the formulas and all in decimals and not percentages. आपको कभी भी कुछ मल्टीप्लाई करना है ना, आप ये सब गलती नहीं कर सकते हो. लेट मी जस्ट गिव यू एन एग्जांपल. 5% ऑफ 20% इज नॉट इक्वल्स टू 1%. नहीं है, हाँ है, सॉरी, वेट अ सेकंड, आई विल टेल यू. ट्वेंटी परसेंट होल स्क्वायर इज नॉट 400%. 20% whole square is 0.20 into 0.20, which is equal to 0.04, which is equal to 4%. 400% square hota hai. When you are doing 20% square, percent bhi to whole square hoga. Percent matlab per cent, per 100, 1/100. So 20% whole square is not equal to 400%. You cannot just calculate and do it like that. कई बार होता है 5% इंटू 10% कर रहे हो, आप बोल दोगे 0.5% है, वो परसेंट स्क्वायर वाला पार्ट यू हैव टू टेक इनटू कंसिडरेशन. आर यू अंडरस्टैंडिंग? सो प्लीज मेक श्योर नॉट मेकिंग दिस काइंड ऑफ मिस्टेक्स. दैट इज व्हाई अपने जितना भी कैलकुलेशंस करेंगे, वी ऑलवेज डू इट विद द डेसिमल्स इन प्लेस. यू विल गेट मोर कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मुलाज एज वी मूव अहेड विद फिक्स इनकम एंड ऑल दोस टॉपिक्स. तो वहां पर आपको इंपॉर्टेंट समझ में आएगा कि परसेंटेजेस वगैरह में नहीं करने का, डेसिमल में लिख के आंसर सॉल्व करने का. यू विल मेक मिस्टेक्स. 20% होल स्क्वायर इज नॉट 400%, राइट? सो डेसिमल में करके करेंगे तो गलती का स्कोप नहीं है.
when you're dividing, multiplying, multiple calculations, dikkat ho jayega. So, one becomes इतना in 1 month, मेरे को सेमी एनुअल चाहिए, 6 months में कितना इतना बनेगा, 6 months का इंटरेस्ट into 2 is the answer. If you see this and this, वो सेम ही होगा. 12 by 2, 6, minus 1, into 2. 1 becomes कितना in 1 month, इतना, तो 6 months में कितना, 1 becomes इतना in 6 months, interest portion का double, is your rate per annum compounded semi-annually. I know it takes time to get the hang of it in the first go, you'll have to give it time at home. Let's say, CND, let me give you 2 minutes, try CND. Try CND for those who have not been able to do it. Done. Done till here, guys. 14% date. Achha, ek aur cheez. How do you do that on the calculator, let's say? Do tarike se kar sakte. Let me just do thoda bahut calculator also with you in the beginning. So suppose 1.02 to the power 1/3 hai. To 9 ke upar mein you have the 2 the power button. ब्रैकेट खोलना पड़ेगा, 1 डिवाइड बाय 3 करना पड़ेगा, ब्रैकेट क्लोज इक्वल्स टू एंड देन माइनस 1 इंटू 12, तो यू कैन डू दैट. और अ बेटर वे वुड बी 1.02 टू द पावर बटन, 3 प्रेस किया, 3 प्रेस करके देर इज अ रेसिप्रोकल बटन, आई प्रेस दैट, सो ऑटोमेटिकली वो 3 विल बिकम 1/3 एंड देन माइनस 1 इंटू 12 आई कैन डू. आई नो मोस्ट ऑफ यू गाइज डोंट इवन हैव द कैलकुलेटर राइट नाउ, सो वी विल स्टार्ट विद द कैलकुलेटर मोर अच्छे से नेक्स्ट वीक, बट कैलकुलेटर का फर्स्ट कपल ऑफ लेक्चर्स देख के आइएगा. सो कैलकुलेटर यूज करने का ट्यूटोरियल थोड़ा सा देख के आइएगा एंड मेक श्योर दैट यू आर ऑर्डरिंग योर कैलकुलेटर एंड हैव इट बाय द नेक्स्ट वीक. ठीक है, यहां तक ठीक है. नेक्स्ट वाला देख लेते, लेट्स जस्ट कंप्लीट दीज टू सम्स ऑल्सो. 14% डेली मतलब 1 बिकम्स 1+0.14 विच इज इक्वल टू 1+r/12 होल्ड द पावर 12. हाउ डू आई डू इट डायरेक्टली, 1 becomes 1.414 in 1 year, तो 1 month में कितना होगा, 1/12, interest portion into 12 answer. 1 becomes 1.14 in 1 year, तो 1 month में कितना बनेगा, 1/12 बनेगा, minus 1 करो interest portion आया, 1 month का जो भी interest आ रहा था, into 12 is your per annum का rate. इसको solve करिए वही आएगा, 1.14 to the power 1/12 minus 1 into 12, correct? And last one, if I see, oh sorry, 14% daily hai, sorry, 365, sorry. 1 becomes 1+0.14/365 in 1 day. नहीं क्या चाहिए, डेली को मंथली ना, 1 day, तो 1 year में कितना इतना, 1 month में कितना इतना, माइनस 1 इंटू 12. हाँ,
And you cannot say ki 2 the power 30 kar do, because you cannot define whether the month is 30 days or 31 days. Right? So we have to do 2 the power 365 by 12. Isko solve karoge to wahi aayega. 1 becomes 1 plus 0.14 by 365 in one day. To pure saal mein kitna 2 the power 365? To one month mein kitna 2 the power 112? 2 the power 365 2 the power 112 hi hai. 8 to the power m whole to the power n is equal to 8 to the power mn. Right? Interest portion into 12. The idea is 1 becomes 1 plus 0.14 by 365 in one day. This becomes itna in 1 year. This becomes 1/12 in 1 month. Or 8 to the power m into n is equal to 8 to the power mn? No, I'm talking about like 1 plus 0.14 divided by 365. Whole to the power 365 divided by 12. This is the principal plus interest. This is what $1 will become in 1 month. 1 month. 1 month. And minus 1. Is the interest of 1 month? Minus 1 is the interest of 1 month. Into 12 is the rate per annum compounded monthly. So why are you doing that multiplication by 12? Because rate per annum compounded monthly is not. Rate to per annum chahiye. आपने माइनस वन करके जो निकाला वो पर मंथ का रेट है, पर मंथ का इंटरेस्ट. इनटू 12 इज एक्स परसेंट पर एनम कंपाउंडेड मंथली. ऑलवेज रिलेटेड टू एक्स परसेंट पर 12% पर एनम कंपाउंडेड मंथली. 1 बिकम्स 1.019 वन मंथ. 1 को इनटू 12 करते हो तब आते ना 12% पर एनम कंपाउंडेड मंथली. हाँ तो परसेंट मंथली, कंपाउंडिंग मंथली. रेट हमेशा पर एनम है. दैट्स व्हाट आई टोल्ड यू, दीज रेट्स आर ऑलवेज पर एनम. The monthly, semi-annually, monthly, quarterly is your compounding frequency. Rates hamesha per annum diya rahega. Right? Tell me, comfortable till here? Last one, formula wise to likh sakte ho. Faster way kya hai? 5% semi-annually matlab, 1 becomes 1.025 in 6 months. 6 months mein itna hota hai, toh 1 quarter mein kitna hoga? To the power half? Minus 1 into 4 is the answer. और इसको सॉल्व करोगे तो देखो क्या आएगा. 1.025 टू द पावर हाफ माइनस 1 इनटू 4. आंसर द सेम ही है. इट इज जस्ट सर आई एम आस्किंग यू टू मोर लॉजिकली डू इट इंस्टेड ऑफ फॉर्मूला ओरिएंटेड, क्योंकि बहुत कैलकुलेशंस आगे लगेगा. यू हैव टू बी वेरी फास्ट एंड वेरी गुड विद दीज बेसिक कैलकुलेशंस. अल्टीमेटली इन ऑल दीज सिचुएशंस व्हाट आर वी डूइंग. इसका मतलब ईएवाई सेम रखने का बात कर रहे हैं ना हम लोग. इक्विवेलेंट रेट मतलब क्या, इसका ई वाई और इसका ई वाई सेम है. दैट्स द फॉर्मूला यू डन. आप कब बोलोगे, व्हेन विल यू से आई एम इनडिफरेंट बिटवीन 8% क्वार्टरली और 7.9473% मंथली. आई एम इनडिफरेंट बिटवीन 8% या तो मेरे को आप क्वार्टरली दे दो या फिर आप मेरे को 7.9473% मंथली दे दो. आई एम गोइंग टू बी इनडिफरेंट बिटवीन द टू ऑप्शंस. क्यों? क्योंकि दोनों का ई वाई सेम है. So whether I invest $1 at 8% quarterly or I invest $1 at 7.9473% monthly, I'm going to get the same amount. And also if you have noticed, compounding frequency badh raha hai, to kamti rate se aap comfortable hai, aapko chal raha hai. Kyunki if the compounding frequency is more, kamti rate bar bar compound hoke utna hi amount ban sakta hai. Are you understanding? What do you understand by equivalent rates? That is where EAY is the same. Equivalent rate ka matlab yehi hua na, EAY is the same. EAY सेम होगा तभी यू आर इनडिफरेंट बिटवीन इन्वेस्टिंग इन दिस ऑप्शन और दिस ऑप्शन. या तो इसमें इन्वेस्ट करो या इसमें इन्वेस्ट करो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता. क्यों फर्क नहीं पड़ता? बिकॉज EAY इज द सेम. इक्वेलेंट रेट का डेफिनेशन क्या हुआ, दैट द EAY इज सेम, राइट? सो वेदर यू इन्वेस्ट इन दिस क्वार्टरली रेट और दिस मंथली रेट, यू आर इनडिफरेंट बिटवीन द टू ऑप्शन बिकॉज इफेक्टिवली एनुअली यू आर अर्निंग द सेम अमाउंट, राइट? आई विल जस्ट गिव यू द अदर टू आंसर्स ऑल्सो, यू कैन वेरीफाई. 0.14 divided by 365 plus 1 to the power bracket 365 divided by 12 bracket close equals to minus 1 into 12. 14.0793%. जिन लोग का नहीं आया आंसर वो लोग बाद में चेक कर लीजिएगा, लिख के रख लीजिए. एंड इफ आई एम गोइंग फ्रॉम डेली टू मंथली, आई नीड मोर रेट मंथली टू बी इक्विवेलेंट टू लेस डेली वाला रेट. 14% डेली दे रहे हो तो मंथली कंपाउंडिंग करोगे तो आपको मेरे को ज्यादा पैसा देना पड़ेगा फॉर मी टू बी इनडिफरेंट बिटवीन द टू ऑप्शंस.
क्योंकि कमती टाइम्स मिलेगा तो ज्यादा रेट चाहिए, अगर उतना ही ईएमआई चाहिए तो राइट. एंड द लास्ट वन वुड बी 1.025 रूट माइनस 1 इंटू 4 4.9691%. टेल मी इज एवरीबडी ओके टिल हियर? इज एवरीवन कंफर्टेबल टिल हियर? श्योर? आई जस्ट मेक यू राइट वन लाइन. सो ईएमआई सेम वहां लिख लीजिए, साइड में कहीं लिख लीजिए, जस्ट राइट टू स्टेटमेंट्स. इक्विवेलेंट रेट डैश मींस ईएमआई विल बी द सेम, देयरफॉर वी आर इंडिफरेंट बिटवीन द टू. इक्विवेलेंट रेट का मतलब क्या? इक्विवेलेंट रेट डैश ईएमआई इज द सेम, ईएमआई इज द सेम, ईएमआई इक्विवेलेंट रेट डैश ईएमआई इज द सेम डैश वी आर इंडिफरेंट बिटवीन द टू, वी आर इंडिफरेंट बिटवीन द टू, राइट. एंड एक और स्टेटमेंट, स्टेटमेंट वैसे लिखना पड़ेगा, इट्स लाइक इस आर को डैश करके जस्ट राइट वन एग्जाम्पल ओवर हियर. 1 प्लस आर बाय टू होल स्क्वायर को अगर 1 प्लस आर बाय फोर होल स्क्वायर करेंगे तो ये जो आर होगा, लो आर वन आर टू कर दीजिए, आर टू विल बी लोअर देन आर वन सिंस मोर नंबर ऑफ कंपाउंडिंग. दिस रेट अगर ये इक्विवेलेंट रेट है तो क्वार्टरली रेट हैज टू बी क्वार्टरली रेट कमती रेट लगेगा क्योंकि मोर नंबर ऑफ कंपाउंडिंग है. इफ दिस इज इक्वल टू दिस इक्विवेलेंट रेट, अगर क्वार्टरली और मंथली सेमी एनुअल का इक्वल रेट निकाल रहे हैं तो देयरफॉर ज्यादा फ्रीक्वेंसी वाला का कमती रेट आएगा कंपाउंडिंग के लिए. बिकॉज इफ योर फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग इज मोर यू नीड टू हैव यू कैन यूज अ लोअर रेट टू गेट द सेम ईएमआई. इफ यू वांट यू कैन राइट द स्टेटमेंट दैट वे, इफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग इज मोर अ लोअर रेट विल गिव यू द सेम ईएमआई. इफ योर फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग इज मोर अ लोअर रेट कैन गिव यू द सेम ईएमआई विल गिव यू द सेम ईएमआई. सेम ईएमआई रखना है, इक्विवेलेंट रेट रखना है तो लोअर रेट पे भी कंपाउंड करेंगे तो हायर फ्रीक्वेंसी पे तो सेम ईएमआई आ जाएगा अपना. सेम ईएमआई चाहिए तो सेमी एनुअल से कमती रेट पे क्वार्टरली कंपाउंड करोगे, ज्यादा टाइम्स इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलेगा तो कम रेट से सेम ईएमआई आ जाएगा ना. बोलिए गुड टू एवरीवन, कंफर्टेबल? ये क्लास 9 का बेसिक कंपाउंड इंटरेस्ट है. एंड डोंट वरी, आई नो इट्स द फर्स्ट टॉपिक सो पीपल टेक अ लिटल टाइम टू गेट इन टू द यू नो स्टडी मोड एकदम स्टार्टिंग से, सो इट इज नॉर्मल, सो डोंट वरी अबाउट इट. मेक श्योर कैलकुलेटर वाला क्लास देखेगा, द फर्स्ट आई टोल्ड यू इट्स डिवाइडेड इन टू 12-13 पार्ट्स और समथिंग. स्टार्ट वॉचिंग द फर्स्ट 2-3 पार्ट्स एटलीस्ट, बाकी पैरेलली जैसे जैसे हम लोग क्वांट्स करेंगे आपको वैसे वैसे उसको स्टडी करना होगा. एंड इट विल बी एब्सोल्युटली फाइन, वंस यू गेट यूज टू द कैलकुलेटर यू विल फाइंड इट वेरी कंफर्टेबल. ठीक है?